हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द यंग इंडिया। मैं हूं आपका प्रियांशु शर्मा और आज हम जिस चीज़ पे वीडियो बनाने जा रहे हैं वो एक है वेरी बेसिक सा टॉपिक है, वेल्डिंग मशीन। वेल्डिंग जो आप जानते हैं कि दो मेटल के पीसेस को जोड़ने में काम करती है। एज वी नो, दो मेटल के पीसेस को बाय द वेल्डिंग के प्रोसेस से अपन उसे जोड़ते हैं। बट आप क्या ये जानते हैं कि इसके अंदर आपका करियर कैसा बन सकता है? वेल्डिंग के अंदर आप अपना करियर किस तरह बना सकते हैं? इसमें क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती है, इसमें अपन किस चीज़ को इस्तेमाल करके वेल्डिंग की जाती है, कौन से इक्विपमेंट, कौन से सेफ्टी टूल्स काम आते हैं। तो आज हम इसी चीज़ के बारे में आपको बताना जाएंगे। जो लोग जानते हैं वेल डन, और जो लोग नहीं जानते उनके लिए वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और एक और बात, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे पूरी देखना और लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना ना भूलें। चलो चलते हैं अपने सेटअप की ओर। तो गाइस, ये है अपना सेटअप जिसमें अपने पास में आज है 300 एम्पेयर की एक हेवी मशीन जो 10 नंबर वेल्डिंग रॉड, 8 नंबर वेल्डिंग रॉड दोनों पर काम आती है। और इसी के साथ साथ हमारे साथ में है दो लीड्स जिसके अंदर अपन ने एक नेगेटिव एक पॉजिटिव लीड ज्वाइन करी है। इसी के साथ में अपने पास में कुछ जॉब्स हैं जो अपने पास में मेटल के प्लेट्स हैं, हैवी इट्स कॉल्ड 9 mm प्लेट। ये एक एल एंगल का शीट है और ये एक बेसिक सा पीस है। हैमर फॉर चैपरिंग, जो ऊपर चैपरिंग आती है, कार्बन आ जाता है, उसको हटाने के लिए हमारे पास हैमर है। सेफ्टी टूल्स के लिए हम यूज़ कर रहे हैं चश्मा, जो बहुत ज़रूरी है, सेफ्टी ग्लास, वेल्डिंग ग्लास, और हमारा ग्लव्स का है। ओह सॉरी ग्लव्स दीजिए। सेफ्टी टूल्स को आप, जिसे मैं भूल गया था, आपको भूलना नहीं है। सेफ्टी टूल्स में हमारे ग्लव्स वगैरह सब हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वेल्डिंग। सबसे पहले हम स्विच ऑन करेंगे। मैं पावर देखना चाहूँगा, पावर क्या है अपना इसका। पावर सेट करेंगे हम इसके ऊपर। फर्स्ट में अपन 10 नंबर और वेल्डिंग रोड से इसको वेल्डिंग करना चाहते हैं। तो एज यूजुअल वेल्डिंग करने के लिए हम 160 का 150 का पावर यूज़ कर लेते हैं। नॉर्मल प्लेट की वेल्डिंग करेंगे अपन। आर्क फोर्स होता है जो इसको वेल्डिंग को गलाने की, लोहे को गलाने की क्षमता होती है, उसे आर्क फोर्स बोलते हैं। जो हमारा सेकंड वाला रेगुलेटर है इसको भी हम थोड़ा सा कम कर देते हैं। एक बार टेस्ट कर लेते हैं इसको अपन। वेल डन। तो वो हमारे इसमें सबसे पहले अपने पतले वाली जॉब को ज्वाइन करेंगे। So let's start। बताना चाहूँगा, पहले कार्बन हटा लीजिए अपने इससे, तो उसके बाद में आप यूज़ करेंगे तो एकदम स्मूथली चलेगी, लाइक दिस। ओके, मैं बुलाना चाहूँगा अपने पास में और दिखाना चाहूँगा अपनी वेल्डिंग। ये कार्बन जो आ चुका है ऊपर, तो हम इसको रिमूव करेंगे। ये देखिए जो हमारा हुआ है वेल्डिंग, ये इस वन बिल्कुल कोई गैप नहीं आई है, जीरो गैप है बिल्कुल अपना, और कंप्लीट अपने वेल्डिंग करा है। अब ये था हमारे 10 नंबर से वेल्डिंग। तो अब हम जो वेल्डिंग करने वाले हैं वो ऑब्वियसली हम करेंगे अब 8 नंबर से। तो 10 नंबर और 8 नंबर में जो फ़र्क होता है वो ऑब्वियसली मैं आपको बता देता हूँ। ये है हाइट का फ़र्क और इसमें थोड़ा सा थिकनेस का फ़र्क होता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा। ये देखिए, जूम करते हैं। ये इसकी थिकनेस मोटी है, जो इसमें दोनों में फ़र्क आता है। थोड़ा मोटे में ज़्यादा रहती है और लंबी इसकी ज़्यादा रहती है। इसके लिए हमें पावर भी थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम वेल्डिंग करने के लिए पावर यूज़ कर लेते हैं 230 के आसपास। थोड़ा सा आर्क फोर्स बढ़ाएंगे क्योंकि इसमें मोटा लोहा है तो पिघलने में ज़्यादा लेता है।
इसके बाद अपनी बार जो हम वेल्डिंग करने जा रहे हैं वो इसके ऊपर हम वेल्डिंग करके दिखाएंगे। हाथ को थोड़ा सा मोमेंटम दे दीजिए जिससे अपना जो माल वहाँ पे जमा हो रहा है वो एक जैसा ना हो। लेट्स सी। तो आप देख सकते हैं ये है 8 नंबर रोड से वेल्डिंग, और जो हमने पहले करी थी वो थी हमारी 10 नंबर से वेल्डिंग। सो सैलरी होती है वो 3 लाख पर ईयर के हिसाब से होती है। नॉर्मल एवरेज सैलरी है, आप इसको ज़्यादा भी ले मिल सकता है और इससे लो भी मिल सकता है, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। इस डिपेंड आपकी टैलेंट के ऊपर होता है और आपकी जो पावर है, फिर आप जो कर सकते हो बेस्ट अपना, उसके ऊपर होता है। और इसके अलावा अगर बात करें अपन इंडिया के अंदर और इसकी, तो इसके इंडस्ट्री बहुत है अपने इंडिया के अंदर, तो वेल्डर्स के लिए कमी नहीं है। आप इसमें आराम से अपना नॉर्मल आप कर सकते हो। इसके अंदर आप ठेकेदारी के अंदर किसी के साथ अंडर में लग सकते हो, इसमें कोई इसी की दिक्कत नहीं है। सो गाइस, अब वेल्डिंग के बारे में मैंने आपको सब कुछ चीज़ें बताई है। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूलें और ऑब्वियसली इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस टाइप की और वीडियो के लिए आप मुझे कमेंट करके बताइए। आपको और इस टेक्निकल के अंदर कोई सी वीडियो चाहिए हो तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।